नमस्कार केमती अच्छा आपण मैंने समस्ते भावुँ आपण मैंने बहुत भल थे कारण जमीक नवरात्रि गला आपण मैंने बहुत सारा एंजॉय करेंगे। तो आज मुझे भिडटी एपाई नहीं आसी जमीक कि विंटर चल रहा तो विंटर रे आपण मैंने जानी बहुत सारा छोट छुआ कौन बड़ लोक भी ठंडा काश हुए। तो ये भिडटी मुझे बनई कारण ठंडा काशरू आपड़ केमी होम रेमेडी द्वारा उपचार हो पारे से विषय में आपको किसी टिप्स देवी। तो आम जमी बड़ लोकों पाखे किसीटा डिजीज देखा जमी सांगे सांगे घर उपचार आरंभ कर दिखते जमीक कि ठंडा है काश है तो आम सांगे सांगे गर्गलिंग कर दिखते कि जो अदा हनी मिसेकी पी दिखती सेमती आम छोट छुआ पाखे भी होम रेमेडी अप्लाई कर बट सबू केस आम तो होम रेमेडी अप्लाई कर छुआ पाखे कारण से भी ट्रिटमेंट दरकार। तो जी परिमाण आमको दरकार होम रेमेडी जो होम रेमेडी द्वारा आम छुआ को भल कर तो सीटा आम करवा कारण छुआ को बेसी एंटीबायोटिक्स देवा ठीक नुह। एंटीबायोटिक्स आउ बाहर मेडिसिन ठार दूर रखापी आम छुआ मानक होम रेमेडी दे पारिबा। तो जो मैंने छुआ को इम्यूनिटी बढ़ावा चाहूँगी से मुझे फास्ट थिंग आपड़ जदि छुआ गोटे वर्ष रु कम हो निश्चित ब्रेस्ट फीड करातु कारण ब्रेस्ट फीड इज द बेस्ट मेडिसिन फॉर बेबी। तो जिते भी आप मेडिसिन दिंतु सबुठ बेस्ट मेडिसिन सेटा। तो ब्रेस्ट फीड रे एंटीबॉडीज थाए जोटा कि छुआ मान फिट रखे। आप देखुवे जो मैंने अलग बेबी मैंने जो मैंने फॉर्मूला नौ कि सॉलिड फूड नौ से अपेक्षा जो मैंने ब्रेस्ट फीड नौ से अधिक फिट था कारण ब्रेस्ट फीडटा छुआ सबुठारु भल। नेक्स्ट स्टेप मु कहि मस्टार्ड ऑयल हॉट मस्टार्ड ऑयल मसाज करने छुआ को जमती कि आपण मैंने जो मैंने इंडिया रोते हैं जानते हैं आमको ठंडा है मैंने आम सोरिष तेल रे रसुण मिसेकी फुटेकी पाद तली मारती। तो सेमती आम छुआ मानक दे पारिबा किंतु आजिकल तो डॉक्टर मैंने मना कर दिले मस्टार्ड ऑयल छुआ पाखे अप्लाई न करने बट मु छुआर पूरा बॉडी उपर अप्लाई करिया कहूनी। आपण जस्ट मस्टार्ड ऑयल नियंतु रसुण ता देहरे आपण आजवाइन हो कला जीरा हो मिक्स करके ताको किसी समय फुटातु जमती गोल्डन ब्राउन हो तो होगला आप ओल्हे देकी किसी समय ठंडा करेंगे सेमती डायरेक्ट अप्लाई करेंगे ना गरम छुआ सेंसिटिव स्किन से जलीज छुआर। तो आप ठंडा है पर्यटन अपेक्षा करूँ ठंडा माने पूरा ठंडा करेंगे टी वार्म थी। तो छुआ मान को खास करके पापुली एवं गोड़र तलीपा आप मसाज करेंगे आ हाथर ये जो आंगुली माने नख आ गोड़र आंगुली नखरे आप बेसी मसाज करेंगे कारण यहीटा ही बेसी इफेक्टिव छुआंकर जोटा कि कोल्ड को रिलीफ करने। तो आप छुआंकर छाती रे बिल्कुल भी अप्लाई करेंगे आप जदि पारे छुआंकर पिठी रे बैक साइड रे भी अप्लाई करेंगे। तो जहाँ आप जदि मस्टार्ड ऑयल हॉट मस्टार्ड ऑयल यूज कर अप्लाई कर छुआ पाखे तो तापर आप छुआ को ब्लैंकेट द्वारा पूरा घोड़े दिंतु एवं एसी आ फैन पूरा बंद कर दिंतु कारण आप जदि एसी आ फैन ऑन रखिए ताले एटा गोटे अपोजिट इफेक्ट कर जोटा कि छुआ को अधिक ठंडा हो पारे ज्वर हो पारे। तो आप कम से कम पूरा बंद न कले भी 30 मिनिट्स पूरा एमती बंद करके रखु से जोटा कि बहुत इफेक्टिव छुआ मानक। नेक्स्ट स्टेप मैं मुझे कहि डेली मसाज आपड़ जिते बेबी न्यू बॉर्न हुए से आम छुआ को डेली मसाज करती जेकोसी ऑयल हो कोकोनट ऑयल हो बेस्ट तो कोकोनट ऑयल किंतु आप जेकोसी ऑयल चूज करेंगे ऑलिव ऑयल होगा कि अलग किसी भी ऑयल आप यूज करेंगे आपण इच्छा। तो डेली मसाज करने द्वारा कौन डेली मसाज करके आप जदि वार्म वाटर गाधे दौरान तो छुआंकर कौन हुए ना ठंडा बेले से जो कफ जमी थाए जिते टॉक्सिन थाए ता भीतर बाहरी जाए जोटा कि गोटे मेडिसिन भाया काम करे। आपण आम जमी गोटे वर्ष पर्यंत मालिश करदे सरीगला सेमती ना आप 2 वर्ष हो 3 वर्ष हो छुआ को रेगुलर मसाज करूँ छुआ को सेटा माने बहुत स्ट्रॉन्ग बनाए मसाजटा छुआ बहुत माने भल रही है। तो आप मसाज भी जमा बंद करतुनि मसाज चालू रखु।
थंडा समय छुआ को सब ट्राए करूँ स्पंज बाथ करने जमा भी गाधेवा को दिंतु ना गरम पानी हो ठंडा पानी हो आप तो ठंडा पानी तो बिल्कुल अवॉइड करेंगे स्पंज बाथ माने टिके वार्म वाटर आपन कपड़ा बुड़ेकी आनिकी टैप टैप करके देह सारा पोछा पोछी करा जोटा कर स्पंज बाथ कहती तो आपड़ सेमती करेंगे छुआ को किंतु गाधेवाटा बिल्कुल अवॉइड करेंगे नेक्स्ट मु कहि छुआ को आप कौन खाया दे पारे ठंडा आम जमी ठंडा काश आम खावा भल लगे चिड़चिड़ा फिल हुए सेमती छुआ मैंने भी इरिटेट हुए तो मुझे कहि आप जिते पार्टी लिक्विड फुड दिंतु लिक्विड फुड बेस्ट हम आप ठंडा समय सूप से देपारे जेकोसी सूप है टमाटो सूप होगला ग्रीन वेजिटेबल सूप होगला कि चिकेन सूप होगला सूपटा पूरा गरम देवेनि कि पूरा ठंडा देवेनि वार्म टिके टिके थी से देवे जोटा कि से जमती गरम जिनस ता देह को गले ना ता देहरे थिबा कफ सबू तरली जीव एवं ताको निश्वास प्रश्वास ठीक से नहीं पारिबो ताको ठंडार रिलीफ फील हम से टिके रिलैक्स फील करिवो तो ये थिला तार खाइबा तो मु आ गोटे मेन जिनस कहबी जोटा कि सालाइन ड्रप आपन सालाइन ड्रप निज पाखरे रखंतु छुआ हो बड़ हो सालाइन ड्रप समस्त जरूरी कारण जिते ठंडा हुए आप जानते नाक बंद हो जाए निश्वास नेबार कष्ट हुए तो इमरजेंसी आप जो छुआ को डॉक्टर पाक नौथे छोट छुआ को से डॉक्टर कहते सालाइन ड्रप यूज करने दिन में 3-4 थर न्यू बॉर्न हो कि 1 ईयर पर भी हो जिते छोट छुआ हो बड़ हो जहाँ पाखे भी हो तो आपण इमरजेंसी किट्रे आपड़ सालाइन ड्रप रखु छुआ जिते छुआ को ठंडा हवा आप गोटे डे में आप 4-5 थर यूज करेंगे 2 घंटे थरे लेखा भी यूज करेंगे तो से जो छोट छुआ को ठंडा हवा से आपको ऊपर मुहां करके शोई दिंतुनि कारण से निश्वास प्रश्वास नेबार कष्ट हम तो आप आइदर लेफ्ट साइड और राइट साइड शोई दे पारती ना जदि से ऊपर मुहां शोचते टिके बैक साइड्रे हो बेक पाखे हो गोटे तकिया दे दिंतु जहाँफल से ठीक से निश्वास नहीं पारे ठीक माने परफेक्टली रेस्ट नहीं पारे जदि छुआ परफेक्टली रेस्ट न नब तो से टाइम में देह बेसी खराब हो तो रेस्ट नेबा निहाती जरूरी तो ये थिला आपण होम रेमेडी किछिटा जोटा कि आपण छुआंका पई अप्लाई करि परिबे जहाँ फल आपण छुआंकर ठंडा कम करि परिबे तो मु एबे आपनको पई गोटे आ गोटे होम रेमेडी कहि परिबी जोटा कि आपण 2 ईयर जो मानकर छुआर से माने दे परिबे कारण ता तळको मु रेकमेंड करबिनी कारण गोटे वर्ष तळको छुआ को हनी बिल्कुल भी मना करा है तो हनी माने देबा कथा नुह किंतु मु जो होम रेमेडी करछि सेतिर हनी ऐड करिया पड़िबो तो आपण एटा जहार छुआ गोटे वर्ष कि 1.5 वर्ष होता है बिल्कुल अवॉइड करेंगे तो जो मैंने ता ऊपर को अच्छा से मैंने हनी विथ अदा रस एंड पेपर पाउडर यूज करके छुआ को दे पारे आप मिक्सटा आप मिक्सचरटा आप गोटे मास फ्रिज रे भी स्टोर करके रखिपारे आ फ्रिज रे स्टोर करके रखिला परे जितेबाला आप यूज करेंगे ताको वार्म करके आप यूज करेंगे ठीक अच्छे यदि मो वीडियो आपको किसी भी हेल्पफुल हो किसी भी भाभी थे किसी हेल्पफुल टिप देछि बोली ताले मो वीडियो को लाइक करदे और सब्सक्राइब करने को भूलिए। नमस्कार।